एनिमल्स को खिलाने के भाई लिए साहब, आजकल क्या फैक्ट्री में ऐसा टेक्नोलॉजी घास वाला उगाया जा रहा है जो दुनिया आ गया नेचुरल भाई घास साहब, से भी देखो। हेल्दी है और ये आजकल घास उगाने घास में भी बस 7 दिन लगते हैं। दरअसल इन मशीनी घास को से उगाने के लिए उगाया सबसे जाता है पहले भाई लगभग साहब, 50 देखो केजी बार्ले यार। सीड्स को एक रात के क्या लिए भाई पानी में साहब, भिगा ये कर तो रखा जाता है। उसके बाद उसको एक कंटेनर में टेक्नोलॉजी है निकाल भाई कर साहब। ऐसे ट्रे में इवनली स्प्रेड कर दिया अच्छा जाता है लगेगा और इन ऐसा ट्रेस का ट्राई करना। क्लाइमेट ऐसे भाई डिजिटली साहब। कंट्रोल किया जाता है। पानी, लाइट, हवा, टेम्परेचर सब कुछ, जिसके 2 दिन बाद सीड्स ऐसे दिखने लगते हैं और 5-6 दिन बाद ऐसे दिखने लगते हैं और 7वें दिन इनको ऐसे निकाल कर एनिमल्स को दे दिया जाता है जो बिल्कुल मजे में इसको